लीक हुआ, अभी पीएससी का क्वेश्चन लीक हो जाता है। भाई साहब तुम्हारा क्वेश्चन लीक हो जाता है। कम करो, कम से कम हमारा बिया लीक नहीं। किसी को पता चला कहीं से कोई लीक हुआ, अभी पीएससी का क्वेश्चन लीक हो जाता है। भाई साहब तुम्हारा क्वेश्चन लीक हो जाता है। शर्म करो, कम से कम हमारा बिया लीक नहीं हुआ था, जो कि बिया कोई। खान सर जी ने कहा कि यह सरकार मेरी शादी लीक नहीं हो पाई, यहाँ पेपर लीक हो जाता है बीपीएससी का। देखिए खान सर ने। और हमको एक बात नहीं समझ में आता है कि यहाँ पर